लोगों में अवेयरनेस क्रिएट करने के लिए कुछ करते आपको नजर आते हैं? I don't see people coming out and talking about animal rights the way it should happen. वो जो लोग प्रॉपर्ली ख्याल नहीं रखते उनमें किस तरह की नेग्लिजेंस है? I've seen people hitting their pets. पेट इस तरह गुम जाता है या उसको चुरा लिया जाता है या लोग ले जाते हैं, तो उसकी कोई रेमेडी इमीडिएटली अवेलेबल है कि आप पुलिस को इन्फॉर्म करें? यही प्रॉब्लम है पाकिस्तान में. I was doing a research on pets. If you kill a pet, the fine is only rupees 200. Government's job to enforce laws protecting the rights of pets. School के owners को करना चाहिए. They should teach their children. एनिमल राइट्स बहुत इंपॉर्टेंट है और हमारे यहाँ पे सामादादर ये वो एरिया है, हम इस पे ख्याल नहीं देते और जानवरों को अनलेस अनटिल के वो आपके पेट्स हैं, घर में आपने रखा हुआ है, वो जस्ट टेक देम वेरी लाइटली और हम भूल जाते हैं कि बाय द एंड ऑफ द डे वो भी एक सोल है और उनका ख्याल रखना चाहिए। मेरे साथ आज एक एनिमल लवर, पेट लवर यहाँ पे मौजूद हैं। वो स्टूडेंट है ए लेवल के और उन्होंने बहुत इस पे इंफॉर्मेशन उनके पास है। नॉट ओनली इंफॉर्मेशन, बाज़ औक़ात आपके इर्द गिर्द जो वाक़यात हो रहे होते हैं, जो चीज़ें आप होते देखते हैं, वो आपको इंस्पायर करते हैं, उससे आपके दिल में एक दर्द जागता है कि ये जानवर जो है इनको किस तरीके से प्रोटेक्ट करना चाहिए। तो मेरे साथ मौजूद हैं रिदा फैसल मलिक। थैंक यू वेरी मच फॉर योर टाइम। रिदा, मुझे ये बताएं सबसे पहले कि जो पेट्स हमारे यहाँ पे हैं और जो बाहर के ममालिक में लोगों ने पेट्स रखे होते हैं, हमें बड़ा फ़र्क महसूस होता है कि जिन लोगों ने, कुछ लोगों ने तो बिल्कुल उसी तरीके से, उसी पैशन के साथ अपने पेट्स को लुक आफ्टर करते हैं जिस तरह बाहर इग्नोरेंट तरीके से, और बहुत सारे जो हैं वो बहुत इग्नोरेंट तरीके। उनके लिए जरूरी है कि घर में कुत्ता होना चाहिए, बिल्ली होनी चाहिए, लेकिन उनके राइट से वो बिल्कुल इग्नोरेंट है। डू यू फाइंड दिस हैपनिंग? एब्सोल्युटली। अच्छा, क्या करते हैं? मैं ये जानना चाह रहा हूँ कि वो जो लोग प्रॉपर्ली ख्याल नहीं रखते उनमें किस तरह की नेग्लिजेंस है? आई हैव सीन पीपल हिटिंग देयर पेट्स। ओह, अच्छा, ये उसी तरह जिस आप अपने बच्चे को मारे, आप पेट्स को। इट्स वेरी अनफॉर्चुनेट। इट्स वेरी एग्जैक्टली। अदरवाइज उनको खाना टाइम पे ना दिया जाए, उनको इवन पेट्स आर सो अटैच्ड टू देयर ओनर्स। उनकी उसी तरह की नीड्स है जिस तरह एक बच्चे की है। यू कांट, आई मीन, आई डोंट अंडरस्टैंड, अ पर्सन कांट लीव देयर स्मॉल बेबी इन देयर हाउस एंड गो फॉर पार्टीज और wheresoever. But people are leaving their pets alone. I mean, obviously that's different, but otherwise I think that's very problematic. और जो बच्चे हैं हमारे और जो बाकी लोग हैं उनके फिर भी वी आर एबल टू एक्सप्रेस आवरसेल्फ। पेट्स तो आपके साथ एक्सप्रेस नहीं कर सकते, वो नहीं कर सकते। अच्छा, मुझे ये बताएं कि हमारे यहाँ पे जो लोग हैं क्यों ऐसा करते हैं? एक तो या तो आपको बहुत शौक है, आपको बहुत पैशन है पेट्स रखने का, तो यू डू इट। बात का सोशल स्टेटस के लिए आप रख लेते हैं एंड देन यू आर इग्नोरेंट कि उनकी जरूरतें क्या हैं। डू यू फाइंड कि दिस इज वन ऑफ द रीजन आल्सो? यस, एग्जैक्टली। एंड प्लस पेट्स आल्सो हैव इमोशनल अटैचमेंट। दे नीड समवन टू पैम्पर देम, टू लुक आफ्टर देम। दे वोंट एक्सप्रेस इट लाइक बेबीज और लाइक ह्यूमन बीइंग्स वुड डू दैट। राइट। जो आपने अटैचमेंट की बात मुझे बताई, मुझे ये बताएं कि आपके इर्द गिर्द जो लोग हैं, जो आपके फ्रेंड्स हैं जिनके पेट्स हैं, how emotionally attached they are to their pets? They are very attached. I can quote an incident. Last month, a friend of mine who lives in Defence Raya, she lost her dog. She was crying like anything. I mean, everyone, all of her friends, we had to go to her house to console her. Right. And it was very sad because she offered all the guards of Defence Raya that she's going to pay them 20,000 rupees if they find her dog. Right. And right on the same day, her dog was found by the that was recovered by the guard. 20,000 में से। अच्छा, ये तो 20,000 उसने जैसे ही ऑफर किया उसको उसका डॉग मिल गया। इसका मतलब ये है कि गार्ड्स के लिए जो एफ्लुएंट एरियाज में लोग रहते हैं, I was shocked कि how is this even possible? राइट। बच्चे इतने अटैच हैं कि दे डू ऑफर दिस काइंड ऑफ इंसेंटिव्स एक्चुअली। गार्ड्स के लिए ये बड़ा अच्छा काम है, पकड़ के रखे एक दिन के लिए। And this is happening on a very large scale. People जो है, they know that people are attached to their pets. They're going to kidnap the pets and then they're going to ask for money. मुझे ये बताएं कि अगर आपका कोई पेट इस तरह गुम जाता है या उसको चुरा लिया जाता है या लोग ले जाते हैं, तो उसकी कोई रेमेडी इमीडिएटली अवेलेबल है कि आप पुलिस को इन्फॉर्म करें? यही प्रॉब्लम है पाकिस्तान में। I was doing a research on pets. If you kill a pet, the fine is only rupees 200. My goodness, just like killing a pet is only 200. और वो भी ट्रस्ट में कोई नहीं पे करता, ठीक है? बिल्कुल नहीं, कोई भी नहीं पे करता, बिल्कुल नहीं करता। तो इसमें I think it's the government's job to enforce laws protecting the rights of pets, ठीक है? हमारे पास ऐसे एरियाज होने चाहिए। पुलिस में अगर हम जाएं और हम कहें कि हमारा पेट गुम हो गया, तभी तो लोग हम हंसेंगे, कहेंगे कि आपके FIR कटवाएंगे अगर आपका पेट गुम हो गया। वो हंसेगी आगे कि वो जानवर के लिए। बट भाई ये होना चाहिए और ये हमारी गवर्नमेंट की रिस्पांसिबिलिटी
they are है। bound to do that actually because They should, ये they आपकी should. property ये by the end of the day it's your property and if it's Obviously. lost it's a They should. duty of the police They should, actually और exactly. जो concerned police station है वहाँ जी। पे लोग अपनी FIR दर्ज करवा जी, सकते जी। हैं मुझे ये बताएं कि जहाँ पे जिस तरह हमने कहा कि वो लोग जो जिनके पेट्स होते हैं खास तौर पे हमने देखा कि जो डॉग्स की मुख्तलिफ एसोसिएशंस बनी हुई हैं क्या कुछ ऐसा वो लोगों में अवेयरनेस क्रिएट करने के लिए कुछ करते आपको नजर आते हैं कि यार दे आर जस्ट हैप्पी वंस इन अ व्हाइल डॉग शोज करवा लिए उसमें दे एक्चुअली I think this topic is very underrated. The rights Okay. of animals. अब हम feminism पे इतना बोल लेते हैं. There are so many feminists, some women rights. हर चीज़ पे we talking about on a large scale. I don't see people coming out and talking about animal rights the way it should happen. It should happen actually. Yes. अच्छा कर रहे हैं, अभी भी लोग कर रहे हैं, लेकिन उस तरह से नहीं कर रहे. अभी भी मैं समझती हूँ बहुत ही underrated जो है ना किस्म का topic है. रिंदा पिछले दिनों इस्लामाबाद में एक जू है और जी। वहां पे एक एलिफेंट थी उसका दे चेंज दैट एलिफेंट फॉर अ लॉन्गर पीरियड ऑफ टाइम जो कि श्रीलंका के That is very sad, and I just don't understand the mentality of people who are doing that. and this we are not talking about a common person actually ये Exactly. गवर्नमेंट के वो लोग जी। हैं या जू के वो जी। लोग हैं those who are trained to look after जी, them जी। और उसके लिए जो एक मूवमेंट चली सरप्राइजिंगली दैट मूवमेंट स्टार्टेड फ्रॉम स्टेट्स एक्चुअली एंड इट बिकेम वायरल और पूरी दुनिया के जो पेट लवर थे और जो एनिमल लवर थे दे बिकेम अ पार्ट ऑफ दैट कि Yes. प्लीज उसको रिहा करें जी। और अल्टीमेटली दे रिमूव द चेन्स एंड ऑल दैट बट द एलिफेंट वाज इन अ वेरी बैड शेप तो डू यू थिंक इस तरह का इट्स बहुत हमारे जू में भी इसी तरह की सूरत हाल है जी बल्कि मैं तो जू वाले कॉन्सेप्ट में बिलीव नहीं करती. We should not cage animals. नहीं बात आपकी दोस्तों ने तो जू घर पे बनाए हुए हैं नहीं जू घर में बनाए हुए, लेकिन उससे हम उनको केज तो नहीं करा. हमको they take their dogs for walks. They're going to take their dogs to socialize with other dogs, and I mean they aren't confined to one place Right. for years and years. मुझे ये बताएं कि खास तौर पे जो बच्चे जो हैं दोस्त हुआ द सिंगल एक्चुअली डोंट हैव द सिबलिंग्स एंड ऑल Yes, दैट they are more attached to They're more pets. attached. They're more because attached. I have a cousin. She is crazy after pets. She doesn't have siblings. Right. And उसके siblings भी उसके pets हैं. ठीक है. So that's how it is. आप बच्चों की पढ़ाई जो है मैं ये जानना जी, चाह रहा हूँ जी। कि आप लोग पढ़ रहे हो यू गॉट अ करियर अहेड ऑफ जी, यू जी। वो कितनी इफेक्ट होती है जब घर पे पेट होता है बिकॉज आपकी बहुत सारा टाइम उस पर भी स्पेंड टाइम हो उस पे जाता है स्पेंड करना पड़ता है. Obviously affect होता है, but I think you can manage things. If there is a will, there is a way. Right, I mean, right. Exactly. If you can manage both things together, I don't think that's big of an issue. वेरी है जो जिस तरह आपने मुझे बताया कि जो जानवर जो है उनको मारने पे सिर्फ 200 रुपए फाइन है जी। एंड हम ये देखते हैं कि लोग शिकार खेलते हैं और खास तौर पे स्ट्रे डॉग्स जो हैं उसके बारे में तो बिल्कुल I went to Changamanga with my family, and Right. my own uncle was firing, and he saw a stray dog, and he shot him. I was shocked. I fought with him. I said, "What are you doing? How can एंड you फॉर kill हिम that?" इट वाज जस्ट वन कैजुअल It was a joke for him, and he was laughing, and he was saying कि मतलब इतनी में कौन सी बड़ी बात है, एक वो पालतू कुत्ता थोड़ी था. तो it's not about कि आपको कोई pet dog हो या stray dog हो. It's Right. a dog, and you can't kill someone. डू यू थिंक स्टेट की रिस्पांसिबिलिटी है कि बिल्कुल है, और स्टेट की ही रिस्पॉन्सिबिलिटी है. दे शुड इन्फोर्स लॉज, दे शुड हैव इंस्टीट्यूशंस व्हिच प्रोटेक्ट एनिमल राइट्स वेयर वी कुड गो एंड टेल इफ देयर आर एनी प्रॉब्लम्स, इफ अ पेट गेट्स किडनैप्ड और व्हाटसोएवर, एंड पीपल वुड एक्चुअली टेक एन एक्शन एंड डू समथिंग फॉर दैट. विल यू इनकरेज समथिंग कि अगर जो हमारे अच्छे बड़े स्कूल्स हैं और फ्लुएंट स्कूल्स हैं वहां पे बच्चों को अवेयरनेस के लिए को अगर इस तरह की बिल्कुल, कैंपेन चलाई बिल्कुल जाए awareness बिकॉज होनी ये वो चाहिए। बच्चे हैं जिनके पास पेट्स यूजुअली होते हैं जी, मैं आपको ये तो बता रही हूँ, देयर इज लैक ऑफ अवेयरनेस इन दिस प्लेस कि Right. मतलब पेट्स की जो राइट्स हैं. ठीक है जी। और गवर्नमेंट को इस पे लेजिस्लेशन करनी चाहिए गवर्नमेंट को करना और चाहिए, स्कूल के ओनर्स को करना चाहिए. दे शुड टीच देयर चिल्ड्रन हाउ टू प्रोटेक्ट द राइट्स ऑफ देयर पेट्स. और 200 रुपए जुर्माना जो है ये तो एक ये तो मजाक है, ज्यादती है. इससे- ये तो इससे- दिस जो- आई जो- डोंट अंडरस्टैंड व्हाट्स द पॉइंट. थैंक यू सो मच रिदा बहुत Welcome, शुक्रिया welcome जी। हमने बड़ा डिटेल में जो आज की हमारी जनरेशन है मिलेनियम जनरेशन है वो पेट्स के बारे में किस तरह सोचते हैं एंड दे आर वेरी पैशनेट टू हैव पेट्स एक्चुअली टू लुक आफ्टर देम एक्चुअली बट स्टेट की जिम्मेदारी है कि लेजिस्लेशन करें जहाँ पे एट्रॉसिटीज इंसानों के अगेंस्ट कमिट होती हैं वहाँ पे जानवरों को भी एट टाइम इट्स एन इंस्ट्रूमेंट ऑफ फन एक्चुअली शुड नॉट बी लाइक दिस. By the end of the day, they carry a soul actually. We should look after them. They are part of our society, by the way. And we should look after them being the member of the society because we live with them and they live with us. Thank you very much.